सो हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। तो आज हम लोग करने वाले हैं मेरे न्यू बुक्स की अनबॉक्सिंग। तो गाइस, मैंने ना बहुत मेहनत की थी, बहुत मेहनत करके मैं 70% लाया था। तो आप लोग मुझे प्लीज़ लाइक कर देना और मेरे को कमेंट में ज़रूर लिखना कि मैं और आगे बढ़ सकूं और 70 से ऊपर, मतलब 80-95 तो ला पाऊँ मेरी दीदी जैसे। तो अब मैं दिखाता हूँ आपको अपनी न्यू बुक्स। अभी दिखाते 2 मिनट। तो ये है मेरी कुछ न्यू बुक्स। सबसे पहले आती है मेरी ये साइंस की बुक। तो ये है मेरी, तो गाइस ये है मेरी 5th साइंस की बुक है ये मेरी। मैं आपको दिखा देता हूँ उसमें कौन कौन से चैप्टर आने वाले हैं, वो दिखा देता हूँ 2 मिनट में। तो सबसे पहला है ये वाला चैप्टर, मैं आपको दिखाता हूँ। तो सबसे पहला चैप्टर मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ वो है ग्रोइंग प्लांट्स। ये ग्रोइंग प्लांट्स चैप्टर है। ओके, और मैं इसमें प्लांट्स के बारे में बताया गया। और सेकेंड चैप्टर है हमारा ये ग्रोइंग प्लांट्स का हो गया। अब सेकेंड चैप्टर है हमारा फूड एंड हेल्थ, ये है 25 पे। तो गाइस ये है अपना 176, तो ये 192 है भाई इसमें। और फिर हमारा चैप्टर नंबर 3 कौन सा है भाई? सेफ्टी एंड फर्स्ट एड। और उसके बाद हमारा आता है हमारा चैप्टर नंबर 4 है सॉलिड, लिक्विड्स एंड गैसेज है हमारा। फिर आता है हमारा चैप्टर नंबर, अभी हम आपको दिखाते हैं चैप्टर नंबर 5 रॉक्स एंड मिनरल्स। तो ये थोड़ी साइंस की बुक है और मैं आपको दिखाता हूँ मेरे वर्कशीट वगैरह सब इसमें है। रॉक्स एंड मिनरल्स है ये। और अभी मैं आपको दिखाता हूँ ये वाला चैप्टर, अभी दिखाता हूँ मैं आपको ये वाला चैप्टर, ये एनिमल्स हैबिट एंड एडेप्शंस। ये एनिमल्स के बारे में है। चैप्टर 7 में आपको दिखाता हूँ। चैप्टर 7 मेरा है मेजरमेंट, जो कि बहुत बढ़िया चैप्टर है। उसमें भी उसके बारे में बताया गया है। और फिर बारी है फोर्स एंड एनर्जी 9 वाली। फिर मैं आपको दिखाता हूँ ये देखो भाई, अर्थ सन एंड मून। भाई ये अर्थ सन एंड मून हमारा प्ले में भी आया था भाई। और ये अपने प्लैनेट्स के बारे में है, मतलब हाँ। और फिर आते हैं अपने लाइट एंड शैडो वाले में। फिर देखो भाई, ये देखो ये देखो भाई। और ये अपना 13 अर्थक्वेक्स के बारे में है। और फिर अपना आते हैं अपने वो दूसरे वाले चैप्टर में। ये वाले चैप्टर में हमारा और एनवायरनमेंट के बारे में पता चलता है, ना हमारा एनवायरनमेंट कैसा है उसके बारे में पता चलता है। और फिर आते हैं अपने दूसरे चैप्टर पे, वो है दूसरा चैप्टर कहाँ है भाई, वो मैं ढूंढ के देता हूँ। दूसरा चैप्टर है और एनवायरनमेंट तक ही है बस। हाँ फिर उसके आपको यह क्या। तो भाई ये थी मेरी पूरी साइंस की बुक। अब मैं दिखाता हूँ आपको दूसरी बुक। आपको दूसरी बुक दिखाता हूँ। तो ये है मेरी हिंदी व्याकरण की बुक। तो अभी दिखाता हूँ आपको मैं। ये देखो, ये है हिंदी व्याकरण की बुक। अब मैं आपको दिखाता हूँ इसकी हिंदी व्याकरण। सबसे पहला चैप्टर मैं आपको हिंदी ग्रामर का दिखाता हूँ। ये देखो भाई, ये हिंदी व्याकरण है।
इसमें स्क्रीनिंग पूलिंग के बारे में सिखाया गया था और फिर वचन के बारे में, और चौथा चैप्टर और ये है सर्वनाम इसमें सिखाया जाता है, स्क्रीनिंग पूलिंग इसमें सिखाया जाता है। और फिफ्थ में थोड़ा ये भी होता है कि कमाना से विशेषण शब्द भी फिफ्थ में सिखाया जाता है। और कल का मतलब काल मतलब टेंस, मतलब जो कल होगा फ्यूचर टेंस, वो है फ्यूचर टेंस सिखाया जाता है। तो ये है मेरी हिंदी ग्रामर की बुक। अब मैं दिखा रहा हूँ आपको दूसरी। अब मैं दिखाऊंगा आपको अपनी कलर बुक यानी इंग्लिश बुक। तो लिखा भी है इंग्लिश बुक। तो अभी मैं इसको ये मेरी इंग्लिश की बुक है। ये अभी दिखाता आपको इंग्लिश की बुक। ये देखो अभी दिखाता आपको मैं। तो पहला चैप्टर इसमें पता नहीं कौन सा है। पहला चैप्टर है अर्जुना एम। तो ये अर्जुना एम वाला जो चैप्टर है वो मेरे 4th की बुक में आ चुका था। वो एकलव्य नाम के लेसन से आया था। ये अर्जुना एम है। ओके, तो दूसरा चैप्टर हमारा देखते हैं कौन सा आता है। दूसरा चैप्टर हमारा देखते हैं। दूसरा चैप्टर हमारा कौन सा आता है देखते हैं। दूसरा है हमारा बुक फॉर एट लेस्ट ऑन लाइब्रेरी। इसमें एक बुक के बारे में बताया जाता है कि एक बुक एट लीस्ट वन लाइब्रेरी, मतलब एक बुक जो थी जो लीस्ट मतलब कोई यूज़ नहीं करता था, वो एक थी वो लाइब्रेरी में, उसके बारे में बुक के बारे में कुछ लिखा हुआ था। और फिर आता है अपने नेक्स्ट चैप्टर पे द रेन। ये एक पोयम है बेसिकली, पता नहीं पोयम है, हाँ ये एक पोयम है जो बारिश आती है उसके बारे में पता चलता है। ये एक रेन में है। ठीक है, अब मैं आपको दिखाता हूँ दूसरा। ओ भाई, ये दूसरा कौन सा है? मेलोइंग द क्लेस्टेड विलेज इन इंडिया। मतलब इसमें मेलोइंग द क्लीनेस्ट विलेज, मतलब सबसे मतलब इस विलेज का नाम मेलोइंग है, जो सबसे इंडिया की सबसे क्लीनेस्ट विलेज इन इंडिया है। और वो उसके बारे में कुछ सिखाया जा रहा है इंग्लिश में, पता नहीं। तो अभी आपको दूसरा वाला कौन सा है को दिखाता हूँ आपको। दूसरा वाला मेस्टर टू दिल्ली। इसमें कोई मेस्टर टू दिल्ली मतलब मुसरई टू दिल्ली में जाना चाहता है। वो मैन के मतलब जो मुसरई टू दिल्ली में ट्रैवलर करना चाहता है, तो बेसिकली ट्रैवलर के बारे में ये स्टोरी है। उसके बाद आता है अपने दूसरे चैप्टर पर आते हैं। ये बुक तो बहुत बड़ी है। और दूसरे बार आता है अपने इंडिया के बारे में। और फिर आता है अपने वो वाले में, ये आता है प्रोजेक्ट 1 इन्वायरमेंट वेदर्स। ये अपना आता है अपना नैरो इस्केप, मतलब जब भी आग लगती है, पहाड़ी पे आग लगती है तो कैसे इस्केप करना है। या जो ये पोएम है, मतलब ये लोग कोई मैन है जो ऐसे फंस चुके हैं, उनको ऐसे निकलने का तो कुछ लेसन्स दिए हैं। ओके, अब आपको दिखाते हैं अपना दूसरा चैप्टर भाई। और इसमें ग्रामर का पार्ट थोड़ा थोड़ा आता है, ये देखो। और ये अपनी हो गई पूरी इंग्लिश की बुक भाई। और अब ओलंपिक्स मतलब कोई रेस में पार्ट लेना, मतलब जैसे आप रेस में कौन से कंपटीशन में पार्ट लेते हो, जैसे बैडमिंटन हो गया, बास्केटबॉल का हो गया, रनिंग में हो गया। ये सब कंपटीशन के बारे में एक पोएम लिखी है। और वो पोएम वर्क हार्ड के बारे में भी है, और जीत और हार के बीच में भी ये पोएम इस इंग्लिश के बुक में लिखी गई है। और अभी आता है तो दूसरे चैप्टर की, वो है, रुको भाई ढूंढ के देता आपको। तो दूसरे चैप्टर में आने की बारी है। रुको यार, मिल नहीं रहा है मेरे को। दूसरे चैप्टर नीरज चोपड़ा द चैलेंज हरान्या।
मतलब वो एकदम ग्रेटेस्ट प्लेयर के बारे में यहाँ पर दिया गया है। अभी आपको दिखाता हूँ। और ये थी अपनी पूरी इंग्लिश की बुक। अब हम लोग चलते हैं अपनी दूसरी बुक के साथ। और अभी बारी है अपनी गुजराती की बुक। अब मैं आपको दिखाता हूँ अपनी गुजराती की बुक। चलो उसको खोल के देखते हैं पहले। अभी दिखाता हूँ आपको मैं गुजराती की बुक। ये है, यहाँ पर कोई पोएम दिए, छोड़ रुपया, मतलब प्लांट्स को कैसे ग्रो करते हैं वो ये ग्रोइंग प्लांट्स है बेसिकली। जो मेरी साइंस की बुक में है ना, ग्रोइंग प्लांट्स, बस उसका नाम छोड़ रोपियो है, उसका नाम है। और ये अभी, और यहाँ पर माथाना वाड़ केटला, मतलब कोई राजा का कुछ माथा का कुछ होगा, ये उसके बारे में, सर के बारे में, ये राजा के बारे में एक लेसन बनाया गया है। और अभी दिखाते हैं आपको अगला चैप्टर भाई। फिर कुछ शब्द और दिए जाते हैं। और एक ही से किली, मतलब भगवान की टीम जो है वो कैसे, हनुमान जी की टीम जो है वो कैसे काम करती है, उसके बारे में कविता दी गई है। और अभी बारी है अपनी नेक्स्ट। और भाई नेक्स्ट पोएम मेरे को मिल नहीं रही है, पता नहीं कहाँ पर है। ओके सिंह यो तो थयो, मतलब इसमें लायन के बारे में कुछ लेसन दिया है, वो दिया है इसमें। और ये है अपना, और ये 10 से मिला, मतलब उसमें नंबर्स के बारे में बताया, ये लेसन दिया गया है नंबर्स के बारे में। तो ये हो गई अपनी गुजराती की बुक। अब देखा तो अपनी मोस्ट अभी दिखाता हूँ मैं आपको अपनी इंग्लिश ग्रामर की बुक। इंग्लिश ग्रामर, नॉट हिंदी ग्रामर, इंग्लिश ग्रामर की बुक। ये इधर देखो लिखा है कि नहीं, साफ साफ आपको दिख रहा होगा कि नहीं, मैं दिखाता हूँ। ये देखो इंग्लिश ग्रामर लिखा हुआ है इधर, इंग्लिश ग्रामर। अभी दिखाता हूँ आपको वो। अभी इसका नाउन, मतलब नाउन्स के बारे में, बेसिकली एक नेम होता है उसको नाउन्स बोलते हैं, इसलिए उसको नेम होता है। इसमें नाउन्स के बारे में सिखाया जाता है। और बाकी सब तो पता नहीं क्या है। फ्यूचर, तो ये वाला एक चैप्टर है, फ्यूचर सिंपल, प्रेजेंट कंटिन्यूअस फॉर फ्यूचर, फ्यूचर कंटिन्यूअस। तो ये बेसिकली, मतलब आपको फ्यूचर टेंस तो पता ही है, मैंने पहले ही बोला था। फ्यूचर टेंस और प्रेजेंट कंटिन्यूअस फॉर फ्यूचर, फ्यूचर सिंपल, ये एक बेसिकली एक टेंस होता है। तो फ्यूचर मतलब जो कल होने वाला है, मतलब 1 साल के बाद हो, 2 साल के बाद हो, 4 साल के, 5 साल के बाद भी हो, लेकिन फिर भी उसको फ्यूचर को चलाया जाएगा। प्रेजेंट कंटिन्यूअस फॉर फ्यूचर, मतलब अगर आपको कोई चीज़ आपको करनी है और वो अभी होगी, प्रेजेंट मतलब होता है अभी होगी, जो फॉर फ्यूचर मतलब जो आपको फ्यूचर के लिए करनी है, उसको बोलते हैं प्रेजेंट कंटिन्यूअस फॉर फ्यूचर। तो अभी आपको देखते हैं फ्यूचर कंटिन्यूअस, मतलब जो फ्यूचर टेंस होता है उसको अगर आप कंटिन्यूअस मीन्स, मतलब जैसे वी विल गो स्विमिंग we will go swimming tomorrow in evening 5 PM। तो इसको फ्यूचर टेंस कहना रहेगा, इसको कहते हैं फ्यूचर कंटिन्यूअस। और प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस, मतलब प्रेजेंट टेंस के बारे में इसमें देखा है। प्रेजेंट टेंस तो मैंने बोला कि होता ही है, तो उसके बारे में जो अभी होगा, इसके लिए ये लेसन दिया है। और फिर आते हैं पास्ट परफेक्ट सिंपल, पास्ट सिंपल, मतलब इसमें पास्ट परफेक्ट सिंपल चाहिए और पास्ट सिंपल चाहिए, इसके बारे में लेसन है। और पास्ट मतलब होता है जो बीत गया, मतलब वी विल गो टू वॉच मूवी यस्टरडे
yesterday 6 PM to 9 PM. ओके, ये ऐसे पास्ट टेंस बोलते हैं उसको, और अपनी ग्रामर की बुक है, ठीक है। और अभी ये पॉसेसिव ऑल टेंसेस, मतलब इसमें ऑल मतलब जैसे बोला खाली 3 टेंसेस होते हैं, उसमें है एक फ्यूचर टेंस, एक फ्यूचर टेंस होता है, और एक होता है पास्ट टेंस, और एक होता है फ्यूचर टेंस। तो मैंने इन तीनों का मतलब आपको बता दिया है। और फिर आता है अपना चैप्टर क्वेश्चन टैग्स, मतलब क्वेश्चन टैग्स मतलब जैसे क्वेश्चन पंचुएशन, इसको मीनिंग में बोलते हैं पंचुएशन मार्क। जैसे अगर आपको कुणाल एंड नीता आर प्लानिंग अ पार्टी फॉर देयर फ्रेंड्स, रीड देयर कन्वर्सेशन, इसमें फुल स्टॉप आएगा। और जब कुणाल टेक्स इज ग्रेट डजंट इट, तो इसमें मतलब ये क्वेश्चन मार्क वाले जो होते हैं ना, व्हाई डिड यू come in why did you come late in my class, why did you who are you, what where you live, ये सारे क्वेश्चन मार्क को रिप्रेजेंट करते हैं। और ये थी अपनी इंग्लिश ग्रामर की बुक। भाई मोटी तो लग रही है ना, तो अब चलते हैं अपने दूसरे वाले बुक की तरफ। अभी दिखाता हूँ आपको अपनी मैथ्स की बुक, ये अपनी मैथ्स की बुक है, अभी देखना आप। और मैथ्स की बुक है, इसमें सबसे पहले आपको दिया जाएगा, इसमें नंबर्स के बारे में सम्स है, मतलब पहला आपको दिखा देता हूँ मैं। रिवीजन मतलब आपको एडिशन सब्ट्रैक्शन और टाइम लेसन का इसमें रिवीजन होगा, ठीक है। और अगर आपको नहीं आता LCM एंड HCF, इसके बारे में एक वर्कशीट दी गई है, वो है ये वर्कशीट दी गई है इस लेसन के बारे में। तो वो आपको इसमें कुछ क्वेश्चंस दिए हैं, अगर आप ये लेसन पढ़ोगे और फिर सर बोलेंगे कि ये प्रैक्टिस शीट चाहिए ताकि आप एग्ज़ाम में याद रख पाओ। प्रैक्टिस इसलिए दे रहे ताकि आप एग्ज़ाम में याद रख पाओ कि ये मैथ कैसे सम सॉल्व करना है LCM एंड HCF का। तो इसीलिए उसके लिए ये वर्कशीट मैथमेटिक्स की दी है। तो अभी इसको रखते हैं साइड में और अपने आते हैं नेक्स्ट में। ये सम्स दिए है और इसमें डिवाइड के बारे में सब पता चलेगा अगले में। और इसमें आपने जितने भी लेसन्स पढ़ चुके थे, मतलब टर्म 1 के जितने या टर्म 2 के जितने पढ़े होंगे, वो इस मैथमेटिक्स की वर्कशीट में आएंगे। फिर आते हैं अपने नेक्स्ट वाले में। ये है कुछ ये वाला, इसको फ्रैक्शन तो आपको पता ही होगा, मतलब 3/7 में डिनोमिनेटर और न्यूमिनेटर होता है। डिनोमिनेटर मतलब ऊपर और न्यूमिनेटर मतलब नीचे, तो इसको बोलते हैं। और ये है अपनी मैथ्स की बुक जिसके बारे में, और इसमें फ्रैक्शन इंटून भी किया जाता है, तो इसको बोलते हैं, ये अपनी है मैथमेटिक्स की क्लास 5 की बुक। तो अभी देखते हैं आपको अपनी नेक्स्ट बुक। आपको मैं अभी अपने डायरी के बारे में बताता हूँ। तो अभी मैं आपको बताता हूँ अपनी डायरी के बारे में। तो डायरी बेसिकली हमको रोज़ दी जाती है, फर्स्ट से लेकर 12th तक जितने भी इधर क्लासेस होते हैं उसको आपको एक ये मिलता है, डायरी मिलती है जिसमें छुट्टियाँ लिखी होती है और उसमें मार्क्स भी लिखे जाते हैं। जैसे कि टर्म 1 के आपके मार्क्स आए, टर्म 1 के आपके मार्क्स आए तो ये डायरी में लिखा जाता है और इसको कम्युनिकेटर बोलते हैं। इधर देखो आप देख सकते हैं इधर किसको कम्युनिकेटर बोलते हैं। और इसमें प्रेयर लिखी रहती है और इसमें अगर आपको पेरेंट्स को वो टीचर को नोट लिखना हो, वो नोट इसमें लिख सकते हैं। और टीचर को अगर कोई नोट पेरेंट्स को लिख रहा हो, जैसे बुक नहीं लाया वैसा करके अगर लिखना हो तो वो पेरेंट्स को लिख सकते हैं, ठीक है।
अब प्रिंसिपल टू टीचर और प्रिंसिपल टू पेरेंट, मतलब प्रिंसिपल को ऐसा कोई मतलब ऐसे कंप्लेन करनी हो तो वो डायरी में लिख सकते हैं। और जो टीचर को कुछ बोलना हो, मतलब टीचर क्लास में हो और और प्रिंसिपल उनको बुलाए कि ये कुछ ज़रूरी सूचना बच्चों को देनी है, तो वो डायरी में ऐसा नोट लिख के भेज सकते हैं। तो ये अपना कम्युनिकेटर का रिव्यू। अब दिखाता हूँ आपको मेरी बुक दिखाता हूँ आपको मेरी रिव्यू। तो गाइस ये है मेरी रोबोटिक्स यानी कंप्यूटर की बुक। रोबोटिक्स, मेरी मैम ने ऐसा बोला कि रोबोटिक्स और कंप्यूटर तो एआई का ज़माना है, तो एआई के लिए एक दूसरी बुक दी है जिसमें कंप्यूटर भी आता है। और इसमें कंप्यूटर की बुक्स में हमको कंप्यूटर कैसे यूज़ करना है उसके बारे में लिखा है। और अगर आपको कुछ ऐसा 3D पेंट वगैरह कंप्यूटर में करना है तो इसमें के लिए इधर कॉलम्स दिए जाते हैं। मतलब कॉलम्स क्या, कुछ भी, मतलब अभी हम लोग पहले चैप्टर में चलते हैं। तो पहले देखो सॉफ्टवेयर एंड इट्स टाइप। सॉफ्टवेयर मतलब क्या, मतलब आपको कोई पेंटिंग 3D करनी हो तो उसके लिए ये बुक दी गई है रोबोटिक्स। और रोबोटिक्स के बारे में भी इधर बहुत कुछ लिया गया है, मतलब रोबोटिक्स को कैसे करना है। मतलब आपको इसमें रोबोटिक्स में इसको सिखाएंगे कि जैसे कि आपको कोई लैंप लाइटर बनाना है और आपको अगर कहीं चाहिए लैंप लाइटर अगर चाहिए बनाना है तो आपको लिए किट दी जाएगी, उससे बुक से पता चलता है। और ये है मेरे रोबोटिक्स की बुक। चलो आपको दिखाता अपनी नेक्स्ट बुक। अब दिखाता हूँ आपको अपनी नेक्स्ट बुक जो है इसकी बुक। ये है हिंदी की बुक है ये। और अभी दिखाता हूँ आपको अपनी, तो ये देखो, अब हम भी देखें, मतलब अब हमको भी देखने के लिए, मतलब हम लोग अच्छी चीज़ अब हम भी देखेंगे। मतलब ये जो सही, मतलब जैसे आप इसमें ये मतलब गुड से गुड चीज़ के लिए पोएम बनाई गई है। जैसे पौधों में पानी देना, और मतलब जो लोग रोड पे रहते हैं उनकी मदद करना, और अच्छे से पढ़ाई में ध्यान देना, और पढ़ लिख के अच्छा इंसान बनना है। गुड से गुड हम भी इसके लिए पोएम बनाएगी ये। और फिर आते हैं चार गुड़िया। अब इसमें मैं लेसन तो नहीं पढ़ा सकता, मैं आपको बस इसका बोर्ड देता हूँ। मतलब ये लेसन एक अच्छे इंसान की पहचान, मतलब ये जो है ये अच्छे ये अच्छे इंसान की पहचान बताता है। मतलब आपको हमेशा बुरे लोगों का पहचान नहीं करना चाहिए, जो अच्छे दिल से अच्छे होते हैं उनकी पहचान करनी चाहिए। इसका ये बोध मिलता है, ठीक है। और ये अपना दादी की कहानी, मतलब अगर आपके यहाँ पर दादी होती है, मतलब दादी उनकी कहानियाँ आपको इसमें दी गई है, ठीक है। तो ये अपनी हिंदी की बुक है। खेल का महत्व मतलब क्या, जैसे क्रिकेट है, फुटबॉल है, उसके बारे में ये पूरी पोएम दी गई है, ठीक है। अभी आपको दिखाते हैं नेक्स्ट। सुपरस्टार। अब सुपरस्टार मीन्स क्या, जो पढ़ाई में अच्छा हो, हर चीज में अच्छा हो, उसको बोलते हैं सुपरस्टार। और पंख उड़ान से मतलब अगर आप पायलट हो, पायलट के बारे में पूरी पोएम, मतलब पोएम क्या लेसन दी गई है। तो ये अपनी हिंदी की बुक है। तो भाई अभी आपको दिखाता हूँ मैं अपनी लास्ट बुक में आपको दिखाता हूँ। अगर आपको लास्ट बुक नहीं पता तो मैं आपको लास्ट बुक दिखाता हूँ जो कि बहुत अच्छी है।
वाली है मेरी ये। अब ये है मेरी लास्ट बुक, मतलब ये है मेरी सोशल की बुक। और मैंने इसको देखा है ना, तब से मेरे को 3D पेंटर लग रही है। मतलब इसमें देखो आप इसको, ये मतलब इधर कुतुब मीनार बना है, इधर इंडिया गेट बना है, और इधर कुछ वो पता नहीं क्या बना है, पर बना तो है। और इसके बारे में है ये है, और पहला है अपना मैप और ग्लोब के बारे में ये दिया गया है, मतलब हमारा इंडिया के बारे में। तो उसमें क्या हो रहा है, पॉल्यूशन मैप, पॉलिटिकल मैप्स, इसके बारे में दिया गया है। जैसे महाराष्ट्र सोशल में ये सब दिया जाता है। और लेटिडियस एंड लॉन्गिडियस, मतलब अर्थ का जो एक पार्ट होता है, पता। लेकिन कुछ लोग बोल रहे हो यार ये तो सोशल की बुक है, कुछ लोग ऐसा बोल रहे होंगे कि ये तो सोशल की बुक है, तो ये साइंस के अर्थ वाला पार्ट क्यों है। बेसिकली इसमें थोड़ा साइंस का दिया जाता है, क्योंकि इसका नाम सोशल साइंस है, सोशल साइंस है इसका नाम, तो थोड़ा साइंस तो दिया जाता है। तो इसमें, और अपने इंडिया में जो ऐसे सिखाते हैं, मतलब अर्थ के बारे में, वो सब इसी में ही दिया गया है भाई, सोशल की बुक में ही दिया गया है। और मैथ्स के बारे में और वेदर एंड क्लाइमेट के बारे में भी बहुत सारी सूचना दी गई है। तो ये थी अपनी सोशल की बुक। तो गाइज अभी मैं आपको एक और इम्पोर्टेंट बात करनी, मैंने अपने नई बुक्स तो दिखा दी, तो आपको मैं एक और बात करनी है कि मैंने कल स्विमिंग गया था। मतलब जब भी मैंने स्विमिंग स्टार्ट किया है ना, मेरे को इतना अच्छा लगता है। मेरे दोस्त भी होते हैं, मैं भी होता हूँ, मेरे फैमिली होती है, मेरे को अच्छा लगता है। और मैं कराटे और बात करता हूँ, तो मैं भी उम्मीद करता हूँ कि आप लोग भी अपने एग्ज़ाम में अच्छे मार्क्स लाए, आप टॉप 10 में, और मेरे को फॉलो करते रहें। तो आज के लिए बस इतना है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और चैनल पे नए हो तो बेल आइकन भी क्लिक रख देना, ग्रे रखना, रेड नहीं। ओके बाय।